तो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आप देख रहे हो RRajeshVlog में। तो आज आज तो कहाँ पे बैठे हम लोग? ट्रैक्टर में। देखो ट्रैक्टर में इधर छोटू राम है और अभी जा रही ट्रैक्टर को यहाँ से। देखो पार्किंग लगा हुआ है, यहाँ से निकाल के अपना साइड लगाते हैं, क्योंकि ये मिला था एक आदमी का है, दूसरा लोग का, तो वो उसको निकाल के अपना पार्किंग में लगाएंगे। रात में लगाना सेफ़ नहीं है ना, इधर हुआ है उसको पार्किंग में लगाए थे, छोटू को पार्किंग में। तब इसको निकालते हैं यहाँ से। देखो कैसे निकालते हैं। फर्स्ट टाइम हम गाड़ी चला रहे हैं, ठीक ना। तो एक बार चलाए, रात में घुसाए थे, ठीक ना। रात में यहाँ पे पार्किंग हम ही लगाए थे, तो यहाँ से निकालते हैं। तो छोटू बताएगा कैसे निकलता है। चलो भाई इसको निकालते हैं फाइनली। जाने सीधा देखो गाइस ट्रैक्टर। घूमने चलिए।
तो गाइस फाइनली यहाँ पे अपना पार्किंग लगा दी, वहाँ से निकाले और यहाँ पे लगाए। मस्त चल रहा था यार। ये भी स्लेटर है, देखो ये वाला स्लेटर है, तो हाथ वाला स्लेटर है इसमें। ब्रेक में भी स्लेटर है, यहाँ भी स्लेटर है। ये ब्रेक रहा है, ये रहा क्लच, और ये रहा गियर, और ये रहा हैंडल, ये रहा छोटू राम। चलो फाइनली गाड़ी में यहाँ लगा दी और चलते हैं घर, बहुत सारा काम है।